ओके सो हेलो गाइस, लॉन्ग टाइम नो सी। आई वाज नॉट एबल टू डू मेनी लाइव सेशंस इन बिटवीन बिकॉज ऑफ पर्सनल इश्यूज, बट नाउ वी कैन डू वन। सो दिस वन विल बी बेसिकली अ क्वेश्चन आंसर सेशन, एंड देन आई विल डिस्कस अबाउट द एस्पेक्ट ऑफ फाइंडिंग द पॉसिबल F-16 क्रैश साइट दैट इज बीइंग लुक्ड एट एज वी स्पीक। The pictures are coming, they are not very clear at the moment, so a person who has not used to studying pictures will not be able to understand them right now, but we have the location, we have the coordinates, we have the places, we have the place where it is, so we are hoping to get better pictures for that F-16 crash site, and we will try to analyze how things go. But it will take some time. I'm not doing that because you know, after 2017-18 I just stopped doing all that kind of work. That takes a lot of time and a lot of effort and a lot of money. The story is not out yet, I think, Kartike. The story is supposed to come out after some time, but the work is being done, and the person who is breaking the story will officially come out after a certain time, but we are waiting for it. So we'll have to wait and see. It is not in media or any other place. The media is just too stupid for that kind of work. So we are not doing that at the moment. I have nothing to do with the work. I have not contributed even a minute for that, because after the Balakot and 6 months, I stopped doing this work. It is not my cup of tea anymore. It takes a lot of time. And Garden Heart, I'm not an army. Hello Nagra. Hello Priyesha. For those who have not read the book, Priyesha has also published one. I have posted about it a few days ago. It is wonderfully written. So even I have not completed the entire book, but I have done some things. So we'll do that. Can we get a quick glance on F-16 story according to you? Okay. See, the entire saga of the F-16 was discussed in a lot of detail by a lot of people. During the people who used to follow my old ID know about it. They know about how I used to work and how I used to do the analysis and all. So it takes a lot of time, but the best analysis by far, most detailed, was done by Sameer Joshi sir. He was an ex IEF pilot, so he has done some amazing work about the F-16 shooting down, and he has given a lot of detailed articles about it. Even his article was published by the print, so that is one critical evidence we have. He has also done some work about the Balakot, and so that is also important. How we are sure about the F-16 shooting down has been explained like 30-40 times by now, and I can give a brief overview, but I will not be able to explain every evidence because it is very difficult to explain evidences. And most of the evidences are not even in public domain, so I cannot just show you a chart behind me and show that the AVAX is tracking this unit. That is not possible for me, right? That is not in my capability. So that is one thing about the F-16 saga. See, every aircraft which is flying emits a specific signal. There is a signal by which we can detect which fighter it is. So the fighter that was shot at, or that was shot down, was an F-16, and that is pretty sure. And there are many reasons why it is not public and why the things are not being said, but that's a different story for another day. How do you get so much information and pictures about armed forces? I have been this is my hobby, and I have been doing this for like 10-20 years now. Not 20, but more than a decade. 13-14 years I've been doing all the collection, reading and all. So over the time it comes. So it is not a big deal. It happens. If you start loving something, you start following things, and you can do a lot of things. Some word on the reason about Doval sir public talk. Which one? Which talk are you talking about? Doval sir has given a lot of interviews, so I'm not sure which one you're talking about. So that was the F-16 saga. The pictures are being analyzed at the moment. They are trying to find better pictures, better resolutions, better images, but it will take some time. It takes a lot of time, to be honest. You have to study, you have to filter, you have to work on the pictures. So
I think we have evidences, but let's wait some time. So any questions you guys have related to defense, you can send me. Questions are welcomed. You can send in the question tab also. That is going to help you. And it is a very special live today. After a very long time, I'm doing this. So it is special as always. I have not seen that Doval sir's video yesterday only. So that is a different thing. T-Vex, but T-Vex, what do you mean? You mean the three-tired tricycle type T-Vex, or you what exactly do you mean? Because there are multiple type of T-Vex name items. हम जरूर युद्ध करेंगे पर परमार्थ के लिए. वो यार डोवाल सर का मुझे जब तक वीडियो नहीं देखूंगा आई विल नॉट अंडरस्टैंड. यू डिडंट गेट एन अपॉर्चुनिटी टू जॉइन द आर्म फोर्सेज. आई हैव डिस्कस दिस इन वेरी डिटेल इन माय यूट्यूब चैनल एंड इन माय IGTV. आई बेसिकली वेंट फॉर द SSB, बट आई हैड एन एक्सीडेंट अ वीक बिफोर SSB. सो आई वॉज नॉट एबल टू क्वालिफाई because I was given a TIR, which is a temporary injury rejection, and I was shown the gate at 9:10 p.m. SSB Allahabad. A wonderful experience, but a bad ending. Okay, so when did 14 fighter deal, will it be more Rafael Tejas? Tejas is not a contender for that deal. Tejas is a very different entity from that 114 fighter deal, so that is not even in the same thing. But the 114 fighters, I think, will be more Rafale fighters. And I am not even sure that we will have that contract anymore, because in 2015-16, that made a lot of sense. By 2018 too, it was sensible to get the 114 fighters. But today, I am not sure that it will happen. It is going to be very expensive, first of all. Secondly, it is going to be very late. Third issue is that we are now working towards our own medium weight fighters, so MWF fighters. So the deal for 114 more fighters at a cost of $20+ billion is not a sensible decision, especially if no one is giving the transfer of technology, right? The main component engine was the main thing that we require, and if no one is going to give us that technology, then I do not see the use of the deal. So in my personal opinion, if we are not getting the engine tech, I feel that we should just simply buy 4 more squadrons of Rafale fighters. That is going to balance out, and with the economical aspect, that is going to balance out things. Then we can go and purchase our Tejas fighters to fill the numbers. So that is going to be an excellent addition. And Arjun is here. I would like to add Arjun on the live session, because he has released a book today. And that is a very excellent book. He has done a lot of hard work in the recent times. So if Arjun can send us a request, it will be more than welcome, because I really wanted to talk about his book in the live session too. 5 नवंबर को PFT है AASSR का. कुछ टिप्स भाई, टिप्स मैंने सारी दे दी हैं. टिप्स इज वर्क हार्ड एंड बी यू. इससे ज़्यादा कोई टिप नहीं हो सकती उस चीज़ को लेके. द सिंपल आइडिया इज कि आपको मेहनत करनी पड़ेगी, एंड आपको वहाँ पे अपना जो ओरिजिनल साइड है वही दिखाना पड़ेगा. वहाँ जाके एक्टिंग मत करना कि आई एम समथिंग एल्स, दैट इज गोइंग टू हर्ट यू. यू ओनली गेव 1 SSB. आई गेव 1 SSB. आई वॉज सपोज टू गो फॉर सेकेंड SSB, बट यू नो माई इंजरी वॉज बिट सीरियस, सो आई वॉज नॉट एबल टू attend that SSB. So that is one more thing. What about article published in IRDW but hard empires hand trapped and given information on Israeli jammers and MKI? Okay, so Israeli jammers or jo MKI pe information, I am not sure that that information has leaked. We have something I cannot talk about Dipanchu because it is not in public domain yet, so main us bare mein baat nahi kar sakta. But the thing is that जो इज़राइल के जैमर्स है, दैट दीज आर नॉट द लास्ट थिंग वी हैव. वी हैव अ लॉट ऑफ थिंग्स. वर्टिकल अस्त्र मिसाइल्स. ओके, सो एवरी वन नोज अबाउट द QRSAM सिस्टम दैट इज डिप्लॉयड, दैट इज डेवलप्ड फ्रॉम द अस्त्र मिसाइल सिस्टम.
सो क्यूआर सैम हमारी इसराइली स्पाइडर सैम को कॉम्प्लीमेंट करता है ऑन ग्राउंड. सो DRDO क्यूआर सैम दैट इज. अभी नेवी इज यूजिंग बराक 8. पहले वी यूज टू यूज बराक 1, देन वी शिफ्टेड टू बराक 8, एंड दैट इज़ एन एक्सलेंट सिस्टम. रेंजेस काफ़ी अच्छी हैं आपकी. आप बहुत शॉर्ट सिस्टम से लेके टू अ डिस्टेंस ऑफ 1 to 10 किलोमीटर्स अबाउट यू कैन यूज़ द बराक सिस्टम टू डिफेंड योर शिप्स. बट ऐसा है ना, दिस इज़ नॉट अ परफेक्ट डिफेंस. द रीज़न आई से इट बिकॉज वेन यू लुक इन टू द डिफेंस, हमारी शिप्स में उतनी मिसाइल्स नहीं हैं जो एक सिचुएशन अटैक को अवॉइड कर सके. फर्स्ट ऑफ ऑल दैट इज़ माई इशू विद द शिप्स. सेकेंड, ये एक्सपेंसिव मिसाइल्स हैं. थर्ड, आपके आपकी जो शिप्स होती हैं उनमें एक लेवल ऑफ डिफेंस कभी नहीं होना चाहिए. आपके पास CIWS यानी क्लोज इन वेपन सिस्टम्स हैं और बहुत कुछ चीज़ें हैं, मैं मानता हूँ दैट इज अ डिफरेंट टॉक. बट ओनली डिपेंडिंग ऑन वन काइंड ऑफ मिसाइल सिस्टम फॉर डिफेंस ऑफ अ शिप इज़ नॉट स्मार्ट, स्पेशली वेन द बराक 8 इज़ अ वेरी बिग मिसाइल एंड उसके हम बहुत लिमिटेड नंबर्स कैरी कर सकते हैं. सो दैट इज़ गोइंग टू बी एन इशू फॉर यू एंड मी. सो अभी नेवी इज़ वर्क DRDO इज़ वर्किंग ऑन अ वर्टिकली लॉन्च्ड QRSAM सिस्टम शॉर्ट रेंज दैट इज़ गोइंग टू बी बेस्ड ऑन अस्त्र मिसाइल. दैट विल रिप्लेस द ओल्ड और द सम बराकेट मिसाइल्स एंड उनकी जगह मल्टीपल अस्त्र लॉन्चर्स आ जाएंगे. तो उससे क्या होगा कि यू विल हैव मोर मिसाइल्स इन द सेम स्पेस. यू अंडरस्टैंड, वर्टिकल अस्त्र मिसाइल्स बेसिकली आपका पॉइंट डिफेंस का काम करेंगी, बराकेट आपका एरिया डिफेंस का काम करेंगी. तो उससे आपकी जो डिफेंसिव कैपेबिलिटीज़ है वो थोड़ा इंक्रीज हो जाएंगी और आपके सारे जो वेपन सिस्टम से डिफेंस है वो एक मिसाइल पर डिपेंड नहीं करेगा, मल्टीपल मिसाइल्स हो जाएंगी. इसके बाद भी CIWS होता है, क्लोज इन वेपन सिस्टम एज वी कॉल इट, वो होता है. बट मल्टीपल टीयर्स ऑफ डिफेंस इज ऑलवेज बेटर. भाई NCC स्पेशल एंट्री का आई डू नॉट हैव मच नॉलेज अबाउट बिकॉज आई वॉज नॉट एन NCC एंड माई पर्सनल प्रेफरेंस वॉज अ स्पेसिफिक काइंड ऑफ एंट्री. सो मैंने उस पर कभी ज़्यादा स्टडी नहीं किया है. तो देयर फॉर दैट आई विल सेंड यू अ पेज, दोज गाइज विल गिव यू अ लॉट ऑफ इन्फॉर्मेशन. हेलो लीमा, साइकोमेट्रिक इज आस्किंग UK वॉन्ट्स टू पार्टनर विद इंडिया ऑन 6th generation, शुड बी पार्टिसिपेट? आई फील इट्स अ ट्रैप. आई डू नॉट फील दैट UK इज कैपेबल ऑफ डेवलपिंग अ 6th generation फाइटर. दैट इज मतलब अभी द टॉक ऑफ 6th generation इज अ लॉट ऑफ हाइप. देर इज अ लॉट ऑफ हाइप अबाउट 6th generation, हाउ 6th generation विल डू दिस एंड दैट. आई डू नॉट बिलीव दैट एनीथिंग 6th generation इज कमिंग इवन इन अ कमिंग डेकेड और टू. Also, the 5th generation fighters are going to be very expensive to maintain. So, I do not feel that 6th generation की एक बहुत बड़ी fleet होगी और economically sustainable project है. You guys must know that US developed the F-22. F-22 ने develop किया 1990s में. They developed it in early 2000. It was operational. But उसके बाद भी उन्होंने वो ज़्यादा numbers पे नहीं बनाया. 180 something they made and 120 something are operational with Air Force. इसका वजह ये होती है ना कि आपके पास एक बहुत अच्छा प्रोडक्ट है. जैसे रशियंस हैव अर्माटा, अर्माटा टैंक T-14 इज़ वेरी एक्सीलेंट एज अ टैंक, बट यू कैन नॉट अफोर्ड इट इन नंबर्स फर्स्ट ऑफ ऑल. सो एंड इफ यू आर नॉट मेकिंग समथिंग इन नंबर्स, यू आर नॉट गोइंग टू रिड्यूस द प्राइस. दैट इज़ वन फैक्टर. आपका अगर इकोनॉमिक्स ऑफ स्केल नहीं लगेगा या फिर आप सिर्फ 10 पिस्टल्स बनाएंगे तो आपका प्रोजेक्ट वायबल नहीं होगा. दैट इज़ गोइंग टू कॉस्ट मच मोर. सिमिलरली अभी उन्होंने F-35 बनाया. F-35 दे आर गोइंग टू प्रोड्यूस इन लार्ज क्वान्टिटीज. दे आर गोइंग टू मेक 2,000-3,000 ऑफ दोज. एंड इसकी वजह से F-22 की कॉस्ट आ गई है $80-90 million पर जेट. कॉस्ट सस्ती नहीं है, हमने इतना ज़्यादा बना दिया है कि वो इकोनॉमिकली सस्टेनेबल हो गया है. दैट इज़ द वे इकोनॉमिक्स वर्क एंड प्रोडक्शन वर्क्स. सो यही तरीका होता है इकोनॉमिक्स ऑफ प्रोडक्शन का. इफ़ आई फील कि आप अगर 10, 20 या 30, 40 5th generation या 6th generation फाइटर बनाने वाले हो फ्लीट के लिए, दैट इज़ नॉट गोइंग टू बी वायबल फॉर यू. फर्स्ट अटैक कैपेबिलिटी मिल जाएगी लेकिन नथिंग इज़ परफेक्ट. यू नो नंबर्स भी इम्पॉर्टेंट होते हैं, सिर्फ टेक्नोलॉजी ही इम्पॉर्टेंट नहीं होती. रॉल्स रॉयस प्लस DRDO JV फॉर द इंजन. ओके, सो अभी बहुत सारे जॉइंट वेंचर्स आर इन टॉक्स. रॉल्स रॉयस का भी मैंने डिस्कस किया था इन माई यूट्यूब सेशन. So that is one option, but it is not the only option. We have France who are also planning to do something like that. So we'll have to see who gives most of the technology and who is going to give the IPR, which are the IP rights. So that is something
विच इज़ इम्पॉर्टेंट. आपको बस एक नाम की टेक्नोलॉजी नहीं चाहिए, आपको राइट्स चाहिए उस टेक्नोलॉजी के लिए, सो दैट यू कैन मॉडिफाई द सिस्टम, यू कैन मेक फर्दर चेंजेस टू द सिस्टम, दैट इज़ इम्पॉर्टेंट. ओके, सो हाउ डू यू गेट सो मच इन्फॉर्मेशन? कशिश, एज आई डिस्कस्ड, आई दिस डिफेंस इज़ माई हॉबी, सो इट इज़ समथिंग आई लव्ड फ्रॉम वेरी यंग एज, सो दैट इज़ समथिंग आई लव्ड. So I used to study a lot about these things, and I have had the privilege of knowing a lot of people who were in army, yeah, who have served and who still are serving. So मुझे थोड़ा बहुत idea मिल जाता था, but that is how I developed the knowledge over time. And I do not have a chance of SSB now. My age is like I'm over age for the CDS and all things. But maybe I'll do the territorial army thing in the future, but abhi there are no certain plans. Do you get mocked for being fat? I look physically fit, but I'm overweight. Virat, that is not going to be a problem for that, and no one is going to mock you. They are not there to find the perfect people. Unko koi perfect aadmi nahi chahiye SSB pass karne ke liye, jiski six pack abs ho ya fir wahan pe jaake wo banda kuch kar le khas. आपका बेसिकली आप फिज़िकली फ़िट हो जाओ, बाकी तो सारे एब्स वो वहाँ पे बना देते हैं एकेडमी में, बहुत जल्दी एब बन जाते हैं एकेडमी में, सो दैट इज़ नॉट गोइंग टू बी एन इशू फॉर यू. एंड नेवर कंसिडर योर सेल्फ फैट और समथिंग, मतलब हैव अ गोल ऑफ बींग हेल्दी, बट नेवर बी लाइक मैं बहुत मोटा हूँ या मैं बहुत पतला हूँ. इट इज़ फिज़िक एंड यू कैन इम्प्रूव इट. हाँ, इसका मतलब ये नहीं है कि इफ़ यू आर गेटिंग लाइक 200 kgs देन यू आर टॉकिंग टू पीपल एंड यू आर सेइंग कि आई एम नॉट फैट, आई एम फ्लफी, देन यू आर फैट. बट आपको अपना हेल्थ का गोल खुद बनाना पड़ेगा, राइट. जयंत सुशील, जैमर्स आई यूज टू हॉल अ लार्ज रेडियो सिग्नल टूवर्ड्स अ बैंडेड सो दैट इट्स हैव टू गेट करेक्ट टारगेट एंड कम्युनिकेट एज पर कम, सो नो नीड टू वरी अबाउट हनी ट्रैपिंग. सी, जैमर्स के भी अपने इश्यूज होते हैं, जैमर्स की भी अपनी वीकनेसेस होती हैं, एंड जैमर्स की एक रेंज होती है. सो इफ़ यू हैव द एनक्रिप्शन एंड इफ़ यू हैव द सिस्टम इन्फॉर्मेशन विच इज़ मच मोर, देन आप जैमर्स को फेल कर सकते हो, दैट इज़ नॉट गोइंग टू बी टास्क. एंड जैमर 100% एक्यूरेट नहीं होते हैं, जैमर्स के भी अपने फॉल्ट्स होते हैं, जैमर्स आर नॉट परफेक्ट, नथिंग इज़ परफेक्ट. इफ़ यू आर टॉकिंग अबाउट अ मिसाइल, देन मिसाइल के भी किल प्रोबेबिलिटी होती है, इट इज़ नॉट लाइक कि आपने मिसाइल फायर किए तो 100% यू आर गोइंग टू हिट अ टारगेट, नहीं, उसकी एक प्रोबेबिलिटी होती है. एंड हाउ द लाइफ एनवायरमेंट वर्क्स, दैट इज़ अ डिफरेंट थिंग, पायलट स्किल अलग होता है, सब चीज़ें बहुत बहुत फैक्टर्स होते हैं. Say something about Park current situation. Okay, so this is not something new, Harshvardhan. People, see, if anyone has historically looked into the accounts of Pakistan, so you will see that वहाँ पे हर 10-20 साल में कुछ ना कुछ लफड़ा होता रहता है वहाँ, मतलब ये कोई नई बात नहीं है. अब ट्रेजेडी, देर इज़ अ ट्रेजेडी कि हमने हिस्टोरिकली अपने देश का भी और बाकी देशों का भी अच्छे से हिस्ट्री पढ़ाई नहीं अपनी जनरेशन्स को, हमने बस एक सर्टेन व्यू पॉइंट से पढ़ाया है, एंड दैट इज़ नॉट गोइंग टू हेल्प. हमने बहुत चीज़ें नहीं पढ़ाई, जैसे एनेक्सेशन, हमने इंटरनल एनेक्सेशंस भी नहीं पढ़ाए और बाहर के भी नहीं पढ़ाए, दैट इज़ अ बिग इशू, क्योंकि हमें व्यू पॉइंट नहीं समझा पाए. गिलगित बलूचिस्तान का एनेक्सेशन पाकिस्तान ने किस ढंग से किया था हमने नहीं पढ़ाया, राइट. हमने बलूचिस्तान के रिवेलियंस के बारे में नहीं पढ़ाया. हमने पाकिस्तान का अटैक ऑन द इंडिपेंडेंट कश्मीर को अच्छे से नहीं पढ़ाया जनरेशन्स को, हमने बस सीधे इवन द मैप, 99% ऑफ द पीपल जो डिफेंस या इन चीज़ों से इंटरेस्ट नहीं रखते हैं, उन्हें नहीं पता कि जो मैप आप बचपन से पढ़ रहे हो उस मैप में आप नहीं जा सकते, आप इंडिया के उस टिप तक नहीं जा सकते जो अपने मैप में देखा है, बिकॉज वो आपकी टेरिटरी नहीं है, कंट्रोल नहीं है आपके आपके अंडर. दैट इज़ द काइंड ऑफ स्टूपिडिटी दैट वी हैव बीन टॉट इन अवर स्कूल सिस्टम. मैं ये नहीं कहता कि इंडिया का वो पार्ट नहीं है, मैं बस ये कहता हूँ कि इंडिया के अंडर कंट्रोल में नहीं है. सेकेंडली, हिस्ट्री का आप अच्छे से नहीं पढ़ाओगे तो जनरेशन्स नहीं समझ पाएंगी क्या हुआ. हमने जो हिस्टोरिकल चीज़ें पढ़ाई हैं वो बहुत वेग हैं, बस ऊपर की पढ़ाई की गई है, सो दैट इज़ नॉट गोइंग टू हेल्प द इंडियन पब्लिक, दैट इज़ वन इशू. सो पाक की जो सिचुएशन है ना, वो कोई नई सिचुएशन नहीं है, वो हर 10-20 साल में वहाँ होता है.
उनकी आर्मी के लिए कोई बड़ी बात नहीं है, दे विल जस्ट क्लोज द मीडिया एंड शट डाउन ऑल द थिंग्स, उसके बाद दे विल डू द एटोक्रिटीज एंड सब लोग भूल जाएंगे 2-3 साल में, कोई नई बात नहीं है। अब इंडिया नहीं है कि आप इंडिया में आप ह्यूमन राइट वायोलेशन के केसेस कर दोगे आर्मी पे, ऐसा नहीं होता वहाँ पे। वहाँ पे बहुत सिंपल तरीका है कि द गवर्नमेंट इज़ अ पपेट गवर्नमेंट, द मीडिया इज़ कंट्रोल्ड बाय द आर्मी, ऑल द इंडस्ट्रीज आर अंडर आर्मी, सो वहाँ पे किसी को ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता। एंड बिकॉज ऑफ चाइना एंड बिकॉज ऑफ द अलायंसेस पाकिस्तान हैज़, इस्लामिक ब्रदरहुड अलायंसेज एंड द चाइनीज डिप्लोमेटिक अलायंस जो भी आप कहते हो, पाकिस्तान पे कोई स्ट्रिक्ट एक्शन की उम्मीद मत करना, दैट इज़ वेग। हाउ मैनी अपाचेज आर डिलीवर्ड? 22। भाई हनी ट्रैप क्या होता है? हनी ट्रैप इज़ लाइक भाई, इन द सिंपलेस्ट टर्म आई विल एक्सप्लेन हनी ट्रैपिंग क्या होती है। हनी ट्रैप इज़ लाइक आपसे आपकी ज़िंदगी में कोई लड़की बात नहीं करती, आप एक साइंटिस्ट बन जाते हैं, आपको पता है कि आपको कोई घास नहीं डालने वाला, एंड सडनली एक दिन एक बहुत ही सुंदर फ़ोटो वाली लड़की आपको मैसेज करती है, एंड वो उसे आपसे बहुत ज़्यादा प्यार हो जाता है, मतलब बहुत ही ज़्यादा प्यार हो जाता है आपसे, एंड फिर आप अपनी अपनी पर्सनल बातें करने लग जाते हो एंड ऑल, एंड हल्के हल्के वो आपसे या तो डॉक्यूमेंट्स मांगती है, या फिर आपके काम की प्रोफाइल के बारे में पूछती है, या फिर आपसे कुछ स्पेसिफिक बातें निकलवाने की कोशिश करती है, जिससे उसको उसे पता नहीं डिफेंस में क्यों इंटरेस्ट है लेकिन उसे है। सो आप उसे हल्के हल्के या तो पैसे के बदले या फिर उसकी कुछ स्पेसिफिक चीज़ों के बदले आप उसे इंफॉर्मेशन सप्लाई करते हो, सो दैट इज़ प्रीटी मच हनी ट्रैपिंग। एंड नेक्स्ट कुछ महीने में आपके घर में फोर्स आती है एंड आपको उठा के ले जाती है, और फिर आपको बताते हैं कि जिससे आप इतने दिन से बात कर रहे थे वो अब्दुल था। तो हाँ, अब आपने अब्दुल को सारी इन्फॉर्मेशन दे दी है, और आप अब आपको आप पे एक केस होने वाला है बहुत तगड़ा सा, तो दैट इज़ प्रीटी मच हनी ट्रैपिंग इन द शॉर्टेस्ट एंड नाइसेस्ट वे आई कैन एक्सप्लेन। ओके, माइक पॉम्पियो एंड मार्क एस्पर लैंडेड इन इंडिया, आई डू नॉट केयर अबाउट दीज टू पीपल एट द मोमेंट। वॉल्सवाइज इज गिविंग जॉइंट IPR। सी भाई अमन, मैंने शायद लाइव में ही बोला था लास्ट टाइम, जब तक कोई चीज़ पेपर में साइन करके नहीं देते मुझे यकीन नहीं होता है। अभी जो वॉल्सवाइज ने प्रेजेंटेशन में दिखा दिया था कि आई विल गिव ऑल द IPRs एंड ऑल, दैट इज़ कम्प्लीट बुलशिट फॉर नाउ। जब तक वो पेपर में साइन नहीं करते हैं, कॉन्ट्रैक्ट इज़ नॉट साइंड दैट दे विल गिव IPR एंड द टर्म्स एंड कंडीशंस आर नॉट एक्सप्लेन्ड, आई विल नॉट बिलीव दैट, बिकॉज इंडियन टेक्नोलॉजी बहुत क्रिटिकल है, एंड कोई भी देश इतना वो नहीं है बेवकूफ़ की उस टेक्नोलॉजी का आपको बहुत सस्ते में दे दे या मज़े में दे दे, ऐसा नहीं होता। सो दैट इज़ वन मोर थिंग, लीगल बहुत टेक्निकलिटीज़ होती हैं। Do you think make in India was a big issue? And any kind of procurement you do make in India will be an issue. That is a short term, like stabbing your own leg for short terms. होता ये है कि if you are trying to make anything in India and it is already produced abroad and you say that you will have to make it in India, then you are going to increase the cost. Double से भी ज़्यादा हो जाती है cost. Because आपको production facilities setup करनी पड़ती है, manpower को train करना पड़ता है, आपको सारी facilities बनानी पड़ती है, so that is going to cost in the short term. Okay, medals in the background, most of them belong to a certain individual, he that is for an academic thing, not mine. I'm not a medal winning academic guy. I was never very interested in studies. There are few trophies that are, if you can see up above, yeah, a few of them are mine, and those are also not for academics, they are for different reasons. Sand looks like a very crucial missile with its range and integration. Yes, it is like it is a world class missile with the MMW seeker, so that is going to be a game changer. What is the purpose behind a visit? Those are technicalities that we will never know. What about India's role in Afghan talks? See, India should, I believe, not send people on ground. That thing is being talked about. But India should participate in Afghanistan talk. India should always
India should try to be the mediator, but India should not be an active participant, because active participation is always dangerous. Sometime later, US will force India to send men to Afghanistan to defend assets and all. I do not want our soldiers to go to Afghanistan. That is going to be a suicide move, right? Should we reject the UAE carbines and FIFA SSC? SSS defense carbines are not tested. They have not been fired as I know. So SSS defense ki carbines ka koi test nahi hua hai, first of all. So hum us pe trust nahi kar sakte. I know that the carbines look excellent and all. Wo sab apni jagah sahi hai. But hota ye hai ki aap kisi untested system ko sirf uska external look dekh ke aap use induct karne ki baat nahi kar sakte. Sad reality. सेकेंडली यू ए की जो कार्बाइंस है कारकाल की जो कार्बाइंस है 816 दैट इज़ जस्ट अ स्मॉल पार्ट ऑफ द ऑर्डर दैट इज़ नॉट अ टोटल ऑर्डर मैं सपोर्ट नहीं करता हूँ बाहर की राइफल्स और कार्बाइंस का ऑनेस्टली स्पीकिंग बट वो जो ऑर्डर है वो 1/3 भी नहीं है असली ऑर्डर का तो अगर तब तक का एस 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 डिफेंस या ओ एफ बी की कार्बाइंस का टेस्ट हो जाता है एंड द क्वालिटी इज़ अश्योर्ड देन वी शुड गो फॉर देम बट फॉर द शॉर्ट टर्म आई फील दैट यू ए की कार्बाइंस या ओ एफ बी की जो अभी जे वी पी सी है उसे इंडक्ट करना चाहिए सो हाँ दैट इज द ओनली हाउ द अब्दुल को इन्फॉर्मेशन दे दी आपने वो बात सच है तो दैट इज हाउ इट वर्क्स और मतलब अगर आप कोई इम्पॉर्टेंट पोजिशन में हो जैसे आप कहीं साइंटिस्ट बन चुके हो या आप कोई आर्मी में हो टैंक वैंक चला रहे हो तो एंड आपको बहुत सारी मैसेज रिक्वेस्ट आती हैं कि आपसे बात करनी है आपसे मिलने के लिए कोई मर चुका है आपके प्यार में कोई अंधी हो चुकी है तो प्लीज़ एक बार शीशा देख लेना या मतलब फ्रंट कैमरा खोल के देख लेना उससे आपको काफ़ी अच्छा आइडिया लग जाएगा कि क्या ऐसा पॉसिबल है मेरी लाइफ में कि ऐसा मिल ले कोई करे आपको नहीं लगता है कि आप खुद ऐसा करते तो समझ जाओ कि कहीं कुछ इशू है राइट A teacher was beheaded by in Paris by a terrorist. You know the full story? Yes. That the story is, see, this is not just about Islam, first of all. आपने वो चार्ली हेब्डो के बारे में पढ़ा था. That is a newspaper जो सबकी बेइज्जती करता है. That is not the first time they are insulting a religion, first of all. That is not insult. They make sarcastic jokes about all religions. और सबसे ज़्यादा तो क्रिश्चियनिटी पर बनाते हैं because वहाँ क्रिश्चियनिटी मेजॉरिटी है तो मेजॉरिटी को टारगेट करना बहुत इजी होता है राइट आप उन पर मजाक बनाते हो सब लोग हंसते हैं तो दैट इज़ ओके बट उनकी गलती क्या हुई उन्होंने बनाया एक प्रॉफिट पे कार्टून एंड समवन बिकेम वेरी एंग्री समवन से आप समझ जाओ मैं किसकी बात करता हूँ एंड उन्होंने उनके ऑफिस पे अटैक किया था कुछ साल पहले एंड पीपल वर किल्ड दैट इज़ वन थिंग अभी हुआ ये कि एक टीचर ने फ्रीडम ऑफ स्पीच अपना दिखाते हुए वो सबकी मजाक बनाता था ऐसा नहीं था कि ही स्पेसिफिकली टारगेटिंग इस्लाम ही कंसेंचुअली उन्होंने कंसेंट ली थी जिसे पसंद नहीं था वो क्लास से बाहर जा सकता था वो ज़रूरी नहीं है कि आप अटेंड करो वो क्लास सो उन्होंने कार्टून्स बनाए और बताया कि कैसे हिस्ट्री को सच में पढ़ाया उन्होंने ही ट्राइड टू बी अ गुड टीचर उन्होंने झूठ नहीं बोला उन्होंने असलियत बताई विद द हेल्प ऑफ कार्टून्स एंड देयर इज अ सर्टेन माइनॉरिटी इन फ्रांस विच वी कैन से विच गॉट ऑफेंडेड बिकॉज उन्हें असली हिस्ट्री पसंद नहीं आई एंड दे डिड नॉट लाइक टू बी टॉक्ड अबाउट सो उन्होंने उस टीचर को पकड़ा उसका गला चौराहे में काट दिया टेक्निकली एंड मज़े की बात यह है कि इंडिया में इन चीज़ों को लेके कभी मतलब इंडिया में इट इज़ नॉर्मल क्योंकि हम क्वेश्चन नहीं करते फ्रांस में इट इज़ नॉट नॉर्मल वहाँ पर सच में फ्रीडम ऑफ स्पीच एग्जिस्ट करती है फॉर बोथ सेक्शंस तो उन्होंने वहाँ पर एक बहुत बड़ी चीज़ हुई थी अभी स्ट्राइक्स और सब कुछ चल रहा है चार्ली हेब्डो के कार्टून्स को भी प्रोजेक्ट कर रहे हैं दीवालों पे एंड द बिगर इशू इज़ दैट इस्लामिक नेशंस हैव बीन टॉकिंग अबाउट बॉयकॉटिंग फ्रांस एंड वेजिंग जिहाद ऑन फ्रांस दिस इज़ द मेंटेलिटी दीज पीपल हैव फर्स्ट ऑफ ऑल दे मर्डर्ड अ पर्सन एंड दैट द पर्सन हु मर्डर्ड द टीचर वॉज नॉट अ लीगल पर्सन वो वहाँ का नहीं था उसके देश में लड़ाई हुई थी तो फ्रांस ग्रेसफुली एक्सेप्टेड दोज पीपल उन्होंने एज अ ह्यूमैनिटेरियन एड एक्सेप्ट किया था उन लोगों को उन्होंने उसे अपने देश में रहने दिया सिटीजनशिप तक देने की कोशिश की है मुझे पता नहीं दी या नहीं दी
एंड उन्होंने इतना सपोर्ट किया, एंड उसके बाद आप देखिए कि अब दूसरे देश में जहाँ आपको सपोर्ट मिला आप वहाँ जाके किसके गला काट देते हैं बिकॉज आपको उस देश की वैल्यू पसंद नहीं आई फ्रीडम ऑफ स्पीच की। अभी दे आर मैनी पीपल आई नो हु टॉक अबाउट लाइकिंग द शाविया लॉ, सो दे बिलीव दैट शाविया लॉ का इम्प्लीमेंटेशन हो जाने से सब कुछ अच्छा हो जाएगा, सोसाइटी विल इम्प्रूव। बट जब भी मैं उनसे बात करता हूँ उन्हें जाना होता है US, उन्हें जाना होता है डेमोक्रेटिक नेशंस में, और UAE में जाने में उनको डर लगता है बिकॉज वहाँ पर खुद शाविया लॉ इम्प्लीमेंट होता है ऐसी जगहों में। सो आपको जो लॉ चाहिए आपको उससे डर लगता है, लेकिन आपको वो लॉ चाहिए, दैट इज़ हिपोक्रेसी टू एन एक्सटेंट। टुडे डोवाल सब सेड वी विल फाइट ऑन फॉरेन लैंड फॉर इंडिया सिक्योरिटी, ही इज हिंटिंग टूवर्ड्स समथिंग, इट डज नॉट मीन दैट वी आर गोइंग टू वेज वॉर्स इन अदर नेशंस। शुभ भोजय दशमी हितेश दा, अरे भाई विशित हुआ ये है कि आई एम नॉट अ बंगाली, I know that my name Adhikari makes people believe that I am Bengali. So आपको भी उसकी बहुत ज़्यादा बधाइयाँ, लेकिन मैं बंगाली नहीं हूँ, आई एम नॉट बंगाली। आई गेट अ लॉट ऑफ रिक्वेस्ट फ्राम पीपल इन बंगाल एंड थैंक यू फॉर विशिंग मी, बट इंडियन फर्स्ट, सो आपको भी बधाइयाँ। इफ़ आई विजिट बंगाल आई वुड लाइक टू मीट अ लॉट ऑफ गाइज बिकॉज पीपल बहुत ज़्यादा लोग हैं जो यहाँ से बंगाल से हैं, सो उसमें मिलना मुझे बहुत पसंद आएगा। बट लेट सी वेन आई कैन विजिट बंगाल, अभी तो प्लान नहीं है फॉर नाउ, बट सून वी विल। सो आई थिंक दिस वॉज नॉर्मली द लाइव सेशन, क्वेश्चन आंसर सेशन। कुछ और क्वेश्चन है तो आप भेज दीजिए, नॉर्मल पर्सनल लाइफ कुछ और भी सवाल पूछना तो यू कैन आस्क दैट ऑल्सो, ऐसा कोई इशू नहीं है। जितना पॉसिबल होगा आई विल ट्राई टू टॉक अबाउट दैट, एंड माई आइडिया वॉज टू कीप द लाइफ शॉर्ट, बट अभी 30 मिनट्स हो चुका है सो हो जाएगा, देखते हैं। ओके, सो माई एजुकेशनल क्वालिफिकेशन इज़ दैट आई एम एन इंजीनियर, आई एम अ मैकेनिकल इंजीनियर, ऑटोमोटिव सेक्टर में मैंने कुछ टाइम काम किया, नॉट वेरी लॉन्ग बट सफिशेंट था समझने के लिए कि यहाँ नहीं रहना है, दैट वॉज सफिशेंट फॉर मी। सो दैट इज़ माई अकेडमिक बैकग्राउंड, आई एम एन ऑटोमोटिव इंजीनियर, बट आई डिड नॉट लिव इन द कॉर्पोरेट वर्ल्ड और इंडस्ट्रियल वर्ल्ड फॉर लॉन्ग, मैंने बस एक बेसिक शॉर्ट स्टिंट था, ज़्यादा लंबा टाइम के लिए नहीं किया मैंने वो। माई एम वॉज टू जॉइन द आर्मी और बी अ बिजनेस मैन एंड आई एम डूइंग दैट। सो दैट इज माई एजुकेशनल बैकग्राउंड। So any more questions? Few books in your Indian past you would refer? Okay, so there are many books. See, I have people who love Gandhi and Nehru. I am not a person who loves them, obviously, for XYZ reasons. ऐसा नहीं है कि I'm saying कि उन्होंने कुछ नहीं किया, that saying that किसी ने कुछ नहीं किया is a wrong notion, right? But saying that उन्होंने आज़ादी दिलाई is even a worse thing. क्योंकि उन्होंने नहीं दिलाई, इन माय माइंडसेट दे आर नॉट द फ्रीडम फाइटर्स दैट वी शुड थिंक अबाउट। अब बात यह है कि कई हिस्टोरियंस ने गांधी और नेहरू पे काफ़ी अच्छी अच्छी किताबें लिखी है कि उन्होंने ही सब कुछ किया है, उससे पहले तो बाकी सब लोग तो मजाक कर रहे थे, तो ऐसा कुछ बताया है। आई एम नॉट अ पार्ट ऑफ दैट ग्रुप, सो मैं कुछ बुक सजेस्ट करूँगा हिस्ट्री को लेके, दोज विल बी रिलेटेड टू गांधी और नेहरू, नोट कर लीजिए जिसको करना है। वन इज़ द हिमालयन ब्लंडर, दैट इज़ अबाउट द 1962 वॉर एंड हाउ नेहरू जी फक्ड अप अबाउट दैट। सेकेंड बुक आई वुड लाइक यू टू रीड इज नॉट द मूवी, द बुक आई वुड लाइक यू टू रीड इज गांधी माई फादर, दैट एक्सप्लेन्स अबाउट द हिपोक्रिटिकल साइड्स ऑफ गांधी। आई एम नॉट सेइंग दैट ही वॉज गुड और बैड, दैट इज़ योर ओन थिंग टू फाइंड आउट, सो वो आप खुद करो। Gandhi My Father is one more book that I wanted to say. There's also one more thing that is called The Real Face of Gandhi. Because आपको गांधी के बारे में बहुत अच्छी अच्छी बातें बताई गई हैं, एंड मैं समझता हूँ कि लोगों को सालों से बताया तो लोग इतने जल्दी एक्सेप्ट नहीं करते हैं वो चीज़ें, बट देर इज अनदर थिंग द रियल फेस ऑफ गांधी इन विच यू विल लर्न अबाउट थिंग्स दैट यू हैव नेवर हर्ड अबाउट गांधी, सो दैट इज़ वन मोर थिंग।
And there is one more person who is going to be very controversial to say, but that is going to be Godse. Not a fan of that guy, not a hater of that guy, but there was a letter or main thing he wrote that was censored for a long time. It is called Why I Killed Gandhi. And people were not allowed to read that for a long time. उसपे सेंसरशिप लग गई थी, डेमोक्रेसी में सेंसरशिप लग गई थी. सो आप उसको भी पढ़ना. गांधी नेकेड एम्बिशंस, दैट इज़ वन बुक अपूर्व सजेस्टिंग. मैंने पढ़ी नहीं है, लेकिन आई एम प्रिटी श्योर अबाउट हिज नेकेड एम्बिशंस. सो दैट इज़ वन मोर थिंग. सो कुछ किताबें जो आप पढ़ सकते हो, हिमालयन ब्लंडर ऑन नेहरू, गांधी माई फादर, वाई आई किल्ड गांधी, एंड द रियल फेस ऑफ गांधी, गांधीज नेकेड एम्बिशन एज अपूर्व सजेस्टिंग. सो दीज आर फ्यू बुक्स जो आप पढ़ोगे तो आपको बहुत ज़्यादा अच्छी नॉलेज मिलेगी. अभी एक दूसरा कॉन्सेप्ट इंडिया में जो बहुत ज़्यादा स्टार्ट हुआ है इन द रिसेंट डेकेड्स इज मार्क्सिज्म एंड कम्युनिज्म, बिकॉज अपेरेंटली 1990s तक के सोशलिज्म से हमने सबक नहीं सीखा. सो हमने गांधी और नेहरू, वैसे दोनों ने फ्रीडम नहीं दी थी जी डी बख्शी साहब के बुक में, लेकिन हटा देते हैं. तो देर इज़ अ कॉन्सेप्ट ऑफ मार्क्सिज्म या फिर कम्युनिज्म इन इंडिया. अब सबको कम्युनिस्ट बनने का शौक चढ़ा है, तो चलो उन्हें थोड़ा कार्ल मार्क्स की हिस्ट्री पढ़ा देते हैं. देर इज़ अ बुक ऑन बायोग्राफी ऑफ कार्ल मार्क्स, स्टडी दैट. दैट इज़ एन एक्सलेंट बुक इफ इट गोज़ इन टू डिटेल. मैंने पूरी डिटेल में नहीं पढ़ी है, लेकिन इफ़ इट गोज़ इन टू डिटेल ऑफ हाउ कार्ल मार्क्स सर्वाइव्ड इन हिज लाइफ, देन आपको पता चलेगा कि कार्ल मार्क्स वॉज अ बिग हिपोक्रेट और एक ऐसा पर्सन था जो बस ख्याली पुलाव बनाना जानता था. उसे इकोनॉमिक्स बिल्कुल समझ नहीं आती थी. सो पीपल हु कंसिडर कार्ल मार्क्स एज अ इकोनॉमिस्ट आर नॉट वेरी स्मार्ट टेक्निकली. सो यस, दोज आर द बुक्स. अब कार्ल मार्क्स पढ़ लेना, दैट इज़ अ वेरी गुड बुक, बिकॉज ऐसा है ना, कार्ल मार्क्स की आइडियोलॉजी इज़ अ वेरी एक्साइटिंग आइडियोलॉजी. मैं जब छोटा था तो माई ओन बिलीफ अ वेरी लिबरल. मैं खुद अपने आप पे बहुत ज़्यादा इक्वलिस्ट का मार्क्सिस्ट कम मैंने पढ़ा नहीं था इन बारे में, लेकिन मेरी सोच जो थी वो काफ़ी इस टाइप की थी कि सबको इक्वल बांट दो, सब इक्वल है ये वो. बट एज आई ग्रो अप एंड एज आई स्टार्टेड ऑब्जर्विंग थिंग्स, मुझे रियलाइज हुआ कि दिस इज़ नॉट हाउ प्रैक्टिकल वर्ल्ड वर्क्स. नॉट एवरी वन इज़ गुड, नॉट एवरी वन इज़ गोइंग टू बी अ गुड पर्सन, एंड नॉट एवरी वन इज़ गोइंग टू वर्क हार्ड इन लाइफ. सो आई एम नॉट एन इक्वलिस्ट और मार्क्सिस्ट. आई एम अ कैपिटलिस्ट, not a crony capitalist list, but I am a capitalist by nature, because मुझे पता है कि not everyone is equal. The people who say कि सब equal हैं, they are stupid. You are not equal to Ambani's son, and that is not a bad thing. Ambani के मतलब मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि Ambani का बेटा आपसे हर चीज़ में बेटर है, लेकिन मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप उसके इक्वल भी बन पाओगे, बिकॉज ही इज़ Ambani's son, and that is his luck, and that is by virtue. और इस बात को हिट करके आपको कोई फ़ायदा नहीं है, बिकॉज अगर आप अम्बानी के बेटे होते तो आपको इस बात से बिल्कुल दिक्कत नहीं होती कि आप उसके बेटे हो. सो वो उसने छाटा नहीं था, वो उसे नेचुरली मिला, एंड दैट इज़ हिज गिफ्ट. बट मे बी यू कैन बी द नेक्स्ट अम्बानी. सो हार्ड वर्क इज़ ऑलवेज अ थिंग. और अम्बानी में भी दो लोग हैं, एक कहाँ से कहाँ आ गया और एक कहाँ से कहाँ आ गया. सो दैट इज़ कैपिटलिज्म. कैपिटलिज्म हमेशा अमीर को अमीर नहीं बनाता है. कैपिटलिज्म बहुत अमीर लोगों को बहुत गरीब बना देता है. दैट इज़ कैपिटलिज्म. सो यू विल हैव टू डू दैट. विच आइडियोलॉजी समाजवादी पार्टी फॉलोज? दे फॉलो द आइडियोलॉजी ऑफ मेक देम रिच. सो वो कहते हैं कि वो सोशलिस्ट हैं बट समाजवादी हैं. बट उनके जो नेता हैं, उनके महल देख के मुझे लगता नहीं है कि दैट इज़ सोशलिज्म. दैट इज़ स्टुपिडिटी. That is like bullshit. आप कोई भी कैपिटलिस्ट को देख लो, they will preach capitalism. आप कोई भी मार्क्सिस्ट को देखोगे, they will preach Marxism, but वो अपनी प्रॉपर्टी का कभी आधा पार्ट आपको नहीं देने वाले. या कोई भी समाजवादी पार्टी के नेता ने अभी कैसा कहा है क्या कि मेरे पास 1,000 करोड़ की प्रॉपर्टी है, मेरे पास इतने सारे वोटर्स हैं, तो अपनी प्रॉपर्टी में इतने लोगों में बांट देता हूँ. If you want to do the charity, if you want to do such kind of work equality के, तो अपनी प्रॉपर्टी से स्टार्ट करो, सबको बांट दो. दैट इज़ गोइंग टू बी अ गुड थिंग फॉर ऑल ऑफ अस, राइट? क्योंकि आप सच में लीड बाय एग्जांपल. आप ये मत कहो कि सबको इक्वल होना चाहिए और सबसे ज़्यादा पैसा मेरे पास होना चाहिए. दैट इज़ नॉट द वे.
हल्द्वानी से बरेली बस चालू हो गई क्या, रोडवेज की नीड हेल्प? वाई आई एम नॉट श्योर अबाउट दैट कि बस सर्विस कितनी चालू हुई है नहीं हुई है, बट इफ आई वॉज यू एंड आई हैड टू ट्रेवल टू बरेली आई वुड नॉट टेक अ बस बाई फॉर श्योर. इज क्वाड इनफेक्टिव? अ क्वाड और एनी ऑर्गेनाइजेशन इज एज इफेक्टिव एज द वीकेस्ट सेक्शन ऑफ द क्वाड. लाइक इन केस ऑफ वॉर विल ऑस्ट्रेलिया ज्वाइन यू या विल US कम ऑल द वे हेयर टू प्रोटेक्ट यू? इफ नॉट देन वट इज द यूज ऑफ क्वाड? अ क्वाड और एनी ऑर्गेनाइजेशन बीट नैटो बीट यू एन एनी वन इज एज इफेक्टिव एज दे आर विलिंग टू बी, राइट? क्या अगर US पे अटैक होता है आप अपनी आर्मी भेजोगे US को बचाने के लिए? क्या आप उनकी वॉर को जस्टिफाई कर पाओगे? नहीं कर पाओगे, तो आपका क्वाड अभी से इनफेक्टिव है. बट क्या क्वाड का कोई साइकोलॉजिकल या ऐसा इफेक्ट नहीं होता है? उसका श्योरली इफेक्ट होता है एंड दैट इज़ गोइंग टू बी अ बिग थिंग. सो आपको समझना पड़ेगा कि हर चीज़ का एक पॉजिटिव और नेगेटिव साइड होता है, आपको दोनों एनालाइज करने पड़ेंगे एंड उसके बाद ही आप कुछ कर सकते हो. दैट इज़ द नेचर ऑफ वर्ल्ड. सो ओके गाइज, आई थिंक दिस वॉज इनफ फॉर द लाइव सेशन टुडे. आई होप यू ऑल लर्न समथिंग एंड आई होप वील हैव अनदर लाइव सेशन सून. अभी देखते हैं कि कब मिलती है टाइमिंग लाइव सेशन करने की. दिस वॉज अ वेरी स्पेशल लाइव सेशन बिकॉज अ वेरी स्पेशल पर्सन ज्वाइन दिस लाइव सेशन टूडे एंड आई एम ऑलवेज थैंकफुल टू हर बिकॉज जो ये लाइव सेशन का सेटअप है वो भी उन्होंने ही मुझे दिया है. सो ऑलवेज वेरी ग्लैड टू हैव हर हियर. सो थैंक यू ऑल एंड टू दैट स्पेशल पर्सन आई लव यू. चलो अभी के लिए काफ़ी है. जय हिंद गाइस, टेक केयर एंड विल डू अनदर Q&A सून. आई प्रोबेबली डू दैट एंड द F-16 थिंग आई श्योरली अपडेट ऑन दैट बट वील हैव टू वेट सम टाइम फॉर दैट थिंग. ओके सो जय हिंद, टेक केयर एंड एवरी वन हैव अ वेरी गुड डे.